We are starting with the double entry system, unit number 2. Can you see the screen? So in the unit number 2, we have to first understand double entry accounting system, then accounting process, types of account, primary and secondary records and how to keep them, preparation of the trial balance, and the preparation of bank reconciliation statement. This is your syllabus for the unit number 2. So first of all, let us understand what is double entry system. So if you remember, in our previous lectures, we have understood duality concept. And as per the duality concept, each and every transaction in the books of account has minimum two effect. One is debit effect and one is credit effect. So this double entry system is based on the dual aspect concept. And as per this concept, each and every transaction has minimum two effect. One is the receiving effect and one is the giving effect. In accounting terminology, we call it debit as well as credit. Now, how to debit and how to credit, that we are going to learn today only. In today's session only, we are going to learn which account will be debited, which account will be credited. But keep in mind, in the double entry system, we have to give minimum two effects. So I'm reading this transaction, this material given on the screen. The double entry system is based on the basic concept of accounting, namely dual aspect concept, which is also known as duality concept. And as per dual aspect concept, every transaction involves two aspects. One is receiving aspect and second is giving aspect. The double entry system of bookkeeping can be defined as a system of recording transactions having two fundamental aspects, one involving the receiving of a benefit and another giving the benefit. So this is a meaning given about double entry system. In this system, two-fold aspect of each transactions are recorded. That means each and every transaction is recorded at two places. And that's why it is known as double entry system. In accountancy, we also have single entry system. And in single entry system, for each and every transaction, only one aspect is recorded. But in the double entry system, for each and every transaction, minimum two aspects are recorded. It may be more than two, but minimum two. One example is given here for your better understanding. देखो यहाँ पे क्या लिखा है? If business bought a machinery of rupees 30,000, अगर 30,000 का business ने machine खरीदा है, तो इसकी दो effect होगी. One effect, business में machinery बढ़ जाएगा 30,000 से, और दूसरा हमने cash pay किया होगा machine खरीदने के लिए. The second aspect is cash balance will decrease by 30,000. So we will record this transaction at two places, one in machinery account and second in the cash account. In machinery account, we will record as an increased transaction because our machinery balance will increase. Or cash account mein hum isko decrease batayenge kyunki hamara cash balance kam ho jayega. So am I audible? Hello, Mansi. So I hope I am audible. So in this example, you can see machinery has increased by 30,000. And cash balance has decreased by 30,000.
So while recording this transaction in the books of account, both the changes are recorded. We will record machinery transaction as well as we will also record cash transaction. So this is all about the double entry system. Hello, sir. Can you hear me? Hello. Okay, okay. I can hear you. Okay. So, we were discussing about the double entry system. Thus, as I explain you right now, we can say that for every transaction, there will be two entries, one debit entry and one credit entry. How will you debit? How will you credit? That we will learn today only. For each debit, there will be a corresponding credit entry of an equal amount. And for every credit, there will be a corresponding debit entry. Matlab, jitna aap debit karoge, utna hi credit hoga. तो अभी हमने जो एग्जांपल देखा जिसमें 30,000 का मशीनरी हमने कैश से परचेस किया तो मशीनरी 30,000 से इंक्रीज होगा और हमारा कैश बैलेंस 30,000 से कम होगा बिकॉज मशीनरी वी हैव परचेस सो बैलेंस ऑफ द मशीनरी विल इंक्रीज एंड वी हैव पेड कैश सो कैश बैलेंस विल डिक्रीज बाय 30,000. So the system under which both the changes in a transactions are recorded together, one change is debited while the other change is credited with an equal amount, is known as double entry system of bookkeeping. Double entry system is based on the principle that every debit has a credit and every credit has a debit. मतलब जितना debit करोगे उतना ही credit करना पड़ेगा और जितना credit करोगे उतना debit करना पड़ेगा. दो effect होगी सभी transaction की. इसलिए इसका नाम डबल एंट्री सिस्टम है. इन डबल एंट्री अकाउंटिंग एवरी ट्रांजेक्शन अफेक्ट्स एंड इज रिकॉर्डेड इन एटलीस्ट टू अकाउंट्स. व्हेन रिकॉर्डिंग ईच ट्रांजेक्शन द टोटल अमाउंट डेबिटेड मस्ट बी इक्वल टू टोटल अमाउंट क्रेडिटेड. तो आपको समझ में आ रहा है कि डबल एंट्री सिस्टम क्या होगा मनसी? यस सर. तो डबल एंट्री सिस्टम में हम सभी ट्रांजेक्शन का कितना इफेक्ट देंगे मिनिमम? मिनिमम टू और उससे ज्यादा. यस, मिनिमम टू और उससे ज्यादा. एक इफेक्ट नहीं होगा. अच्छा, अब दो इफेक्ट हमें देनी है. एक डेबिट इफेक्ट देना है और एक क्रेडिट इफेक्ट देना है. तो सबसे पहले तो ये समझना पड़ेगा डेबिट क्या है और क्रेडिट क्या है. तो देखो, अकाउंट बनाया जाता है, इनकम का अकाउंट बनाया जाता है, एक्सपेंस का अकाउंट बनेगा, कोई पर्सन होगा तो वो पर्सन का अकाउंट बनेगा. जितने भी अकाउंट्स है वो सारे अकाउंट्स बनेंगे और उसमें दो साइड होगी. नीचे आप स्क्रीन पे देख सकते हो एक फॉर्मेट दिया हुआ है जिसपे ऊपर टाइटल दिया है नेम ऑफ द अकाउंट. तो ये कस्टमर का अकाउंट भी हो सकता है, जैसे कि मिस्टर अनिल इज अवर कस्टमर तो हम लिखेंगे अनिल्स अकाउंट. अगर सैलरी का एक्सपेंस पे किया है तो हम बनाएंगे सैलरी अकाउंट. अगर हमें कमीशन मिला है तो हम बनाएंगे कमीशन अकाउंट. मतलब जितने भी इनकम हो गए, जितने भी एक्सपेंस हो गए, उसके इस तरीके से अकाउंट्स बनेंगे. उस अकाउंट में आप देखो दो साइड दिया है, दो हिस्सों में इसको डिवाइड किया है. आपका जो पेज होगा उसको दो हिस्सों में डिवाइड किया जाएगा. एक तो डेबिट साइड जिसको आपका लेफ्ट हैंड साइड और क्रेडिट मतलब राइट हैंड साइड. डेबिट के लिए ऊपर डीआर लिखना है और क्रेडिट के लिए सीआर. शॉर्ट फॉर्म है उसके डीआर और सीआर. डीआर का मतलब होगा डेबिट, सीआर का मतलब होगा क्रेडिट. दोनों साइड आप देखो दो तरह के कॉलम्स है, एक तो डेट पर्टिकुलर्स, जेएफ. जेएफ का मतलब होगा जर्नल फोलियो नंबर, जो मैं आगे आपको बताऊंगा कि जेएफ क्या है, और अमाउंट. सेम कॉलम आप देख सकते हो राइट हैंड साइड भी दिया है डेट पर्टिकुलर्स जेएफ एंड अमाउंट. तो इस तरीके से आपको अकाउंट बनाने होंगे. अकाउंट कैसे बनाएंगे हम आगे देखेंगे.
अच्छा इसको आप अगर देखो तो ये टी शेप में है, बीच में डार्क लाइन दिया हुआ है, टी शेप बनता है इसका, इसलिए इसको टी अकाउंट भी बोलते हैं। तो इन द अकाउंटिंग द टर्म डेबिट एंड क्रेडिट इंडिकेट वेदर द ट्रांजेक्शन आर टू बी रिकॉर्डेड ऑन द लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड ऑफ द अकाउंट। अगर आप लेफ्ट साइड पे लिखते हो जो अभी फॉर्मेट दिया उसमें तो उसको डेबिट बोलेंगे, अगर राइट हैंड साइड लिखते हो तो उसे क्रेडिट बोलेंगे। इन अ टी अकाउंट इट इज अ सिंपलेस्ट फॉर्म एन अकाउंट लुक्स लाइक द लेटर टी। आप तो फॉर्मेट दिखा रहे हैं, वो नहीं दिख रहा है पीपीटी में। अच्छा फर्स्ट पेज में ना वही दिख रहा है। ओके चेंज ही नहीं हो। अब दिख रहा है फर्स्ट पेज डबल एंट्री सिस्टम यूनिट टू। यस सर अब दिखा। अच्छा अभी क्या दिख रहा है आपको? हाँ अकाउंटिंग प्रोसेस। ओके गुड। हाँ तो यूजिंग डेबिट एंड क्रेडिट अब दिख रहा होगा। या दिख रहा है। गुड। तो यहाँ पे जो अकाउंट है वो टी शेप में होता है, उसकी दो साइड है लेफ्ट साइड और राइट हैंड साइड। लेफ्ट साइड को डेबिट साइड बोलेंगे, राइट हैंड साइड को क्रेडिट। डेबिट के लिए डीआर वर्ड यूज होता है, क्रेडिट के लिए सीआर। तो मैं थर्ड पैराग्राफ सेकंड पैराग्राफ में बताया कि टी फॉर्म होता है इसका। अब सेकंड थर्ड पैराग्राफ बता रहा है इन अ टी अकाउंट द लेफ्ट साइड इज कॉल्ड डेबिट एंड द राइट हैंड साइड इज नोन एज क्रेडिट। टू एंटर अमाउंट ऑन द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ एन अकाउंट इज डेबिट द अकाउंट, टू एंटर अमाउंट ऑन द राइट हैंड साइड इज टू क्रेडिट द अकाउंट। मतलब अगर आप लेफ्ट साइड पे कोई अमाउंट लिखते हो पर्टिकुलर्स में डेट के साथ तो उसका मतलब हुआ आपने वो डेबिट किया, और अगर आप राइट हैंड साइड पे लिखते हो तो उसका मतलब हुआ आपने उसको क्रेडिट किया। तो अकाउंट में दो साइड होगा डेबिट एंड क्रेडिट। डेबिट का मतलब होगा लेफ्ट साइड पे लिखना और क्रेडिट का मतलब होगा राइट हैंड साइड पे लिखना। आ रहा है समझ में सर? ओके तो मैं आपको फिर से बता रहा हूं, यूनिट टू में आपको सबसे पहले तो ये समझना है डबल एंट्री सिस्टम क्या है, बाद में हम अकाउंटिंग प्रोसेस पे जाएंगे। तो डबल एंट्री सिस्टम के बारे में मैंने आपको अभी इंट्रोडक्शन दिया कि डबल एंट्री सिस्टम वो ड्यूअलिटी कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस है। And as per the duality concept, each and every transaction is recorded at minimum two places. One debit effect, one credit effect. तो देखो अभी हमने एक मशीन परचेस किया 30,000 का, तो यहाँ पे हमको एक बेनिफिट हो रहा है कि हमारा मशीन का बैलेंस बढ़ गया, पर साथ में हमने कैश भी पे किया तो हमारा कैश बैलेंस कम हो रहा है। तो दोनों इफेक्ट रिकॉर्ड की जाएगी, मशीन में भी रिकॉर्ड करेंगे कि मशीन बैलेंस हैज इंक्रीज, और कैश में भी लिखा जाएगा कि कैश बैलेंस कम हुआ है। किस तरीके से लिखना है दैट वी विल डिस्कस टुडे। सो दिस इज ऑल अबाउट द डबल एंट्री सिस्टम। इन डबल एंट्री सिस्टम वी हैव टू यूज द वर्ड डेबिट एंड क्रेडिट,
लेफ्ट साइड को डेबिट बोलेंगे, राइट हैंड साइड को क्रेडिट बोलेंगे. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड अकाउंटिंग प्रोसेस. अच्छा स्क्रीन दिख रहा है अकाउंटिंग प्रोसेस का? ओके तो देखो अकाउंटिंग प्रोसेस में सबसे पहले तो आपको ट्रांजेक्शन को आइडेंटिफाई करना होता है. हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था कि देयर आर सो मेनी टाइप्स ऑफ ट्रांजेक्शंस, मॉनेटरी ट्रांजेक्शंस, नॉन मॉनेटरी ट्रांजेक्शंस, बट इन बुक्स ऑफ अकाउंट वी रिकॉर्ड ओनली एंड ओनली मॉनेटरी ट्रांजेक्शंस. तो बिजनेस में जो भी ट्रांजेक्शन हो गए उसमें से मॉनेटरी ट्रांजेक्शन को आइडेंटिफाई करना होता है. तो अकाउंटिंग प्रोसेस बिगिंस विद द बिजनेस ट्रांजेक्शन. देर आफ्टर दिस ट्रांजेक्शन आर रिकॉर्डेड आइदर इन द जर्नल बुक और सब्सिडरी बुक्स. दो तरह का बुक्स बनता है, जर्नल और सब्सिडरी. बीच में ऑब्लिक दिया है मतलब होगा और, दोनों नहीं बनाना, दोनों में से कोई एक. जो स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन होते हैं दे आर प्रिपेयरिंग द जर्नल, और जो बिग कंपनीज होती है जिनके बहुत सारे ट्रांजेक्शन होते हैं दे आर प्रिपेयरिंग द सब्सिडरी बुक्स. तो इन दिस वे आइदर वी हैव टू ओपन जर्नल और सब्सिडरी बुक्स. अवर नेक्स्ट चैप्टर वुड बी हाउ टू प्रिपेयर जर्नल एंड सब्सिडरी बुक्स. अब उसके बाद उस ट्रांजेक्शन को लेजर में रिकॉर्ड किया जाता है. लेजर इज ऑल्सो वन बुक जिसमें बहुत सारे अकाउंट बनाएंगे टी शेप में जो अभी बताया मैंने, और उस अकाउंट में डेबिट और क्रेडिट साइड लिखेंगे. और उसके लिए आपको जर्नल करना पड़ेगा. जर्नल होगा तो लेजर बनेगा. लेजर में बहुत सारे अकाउंट्स होते हैं, उसके ऊपर से ट्रायल बैलेंस बनता है, और ट्रायल बैलेंस बनने के बाद लास्ट में फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनते हैं जिसे फाइनल अकाउंट बताया जाता है, जिसमें आपको ट्रेडिंग अकाउंट, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट बनाना होता है. तो ये पूरी अकाउंटिंग प्रोसेस है जिसमें ये सारे स्टेप्स दिए हैं, और यही हमारे चैप्टर्स है. यूनिट टू में हमें यही सब पढ़ना है कि किस तरीके से जर्नल बनाए गए, किस तरीके से सब्सिडरी बुक बनाए गए, लेजर किस तरीके से बनेगा, ट्रायल बैलेंस कैसे बनाना है, वो हमें यहाँ सीखना है. सो हियर दोज स्टेप्स आर रिटन विच वर गिवन इन द चार्ट फॉर्म. अकाउंटिंग प्रोसेस इंक्लूड्स फॉलोइंग स्टेप्स. सबसे पहले तो आइडेंटिफिकेशन ऑफ ट्रांजेक्शन, जिसमें मैंने आपको बताया वी हैव टू रिकॉर्ड फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन, मतलब वो ट्रांजेक्शन जिसको मनी में हम मेजर कर सकते हैं. दोज ट्रांजेक्शन विच कैन बी मेजर्ड इन टर्म्स ऑफ मनी. तो बिजनेस में जो मॉनेटरी और नॉन मॉनेटरी ट्रांजेक्शन हो गए, मतलब कुछ ट्रांजेक्शन ऐसे होगी जिसमें मनी इन्वॉल्व नहीं होगा तो उसको हम नहीं लेंगे. वी विल टेक ओनली द मॉनेटरी ट्रांजेक्शन. After that, these transactions are recorded either in the journal book or subsidiary book. फिर उसके ऊपर से ledger बनाएंगे जिसमें बोलेंगे ledger में posting करना. Journal में recording होता है, ledger में posting होता है. फिर जो भी ledger accounts आपने बनाए होंगे उस ledger में जो भी accounts होंगे उसका balance निकालना होता है, और balance निकाल के trial balance बनाई जाती है. ये सारी चीजें हमें पढ़नी है, और ट्रायल बैलेंस बनने के बाद उसके ऊपर से हम बनाएंगे फाइनल अकाउंट जिसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बोलते हैं, जिसमें ट्रेडिंग अकाउंट, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट बनेगा. और वो बन जाने के बाद हमें उस फाइनेंशियल स्टेटमेंट का इंटरप्रिटेशन करना है कि हमारे बिजनेस में प्रॉफिट का क्या परसेंटेज है, असेट्स का क्या परसेंटेज है, लायबिलिटीज कितना परसेंटेज है, ओनर्स का फंड मतलब कैपिटल कितना परसेंटेज है, वो सब इंटरप्रिटेशन करेंगे. और बिजनेस का ओनर इन चीजों को कम्युनिकेट करेगा जहां भी जरूरत होगी वहां पे. जैसे कि बैंक में लोन लेने गए तो बैंक में आपको पूछेंगे कि आपके स्टेटमेंट्स बताओ, तो हम ये जो इंफॉर्मेशन है बैंक को बताएंगे, उसको देख के बैंक हमारी लोन सैंक्शन करेंगे. अगर किसी क्रेडिटर से हमें उधार माल परचेस करना है तो वो पूछेगा आपका प्रॉफिट बताओ, क्या आप हमें पेमेंट कर पाओगे कि नहीं, वो हमें देखना है. तो फिर हमें उनको ये स्टेटमेंट बताएंगे जिसके हिसाब से वो डिसीजन लेगा कि वो हमें उधार माल बेचेगा कि नहीं. सो दिस इज ऑल अबाउट अकाउंटिंग प्रोसेस, जिसमें मैंने आपको सबसे पहले ये चार्ट बताया, बाद में मैंने आपको इस प्रोसेस को समझाया. अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहा होगा टाइप्स और क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट्स.
Can you see the screen? स्क्रीन दिख रहा है आपको? यस सर। ओके, मैं बीच बीच में पूछता रहूंगा क्योंकि फिर वो नेटवर्क की वजह से कभी नहीं दिखता है। ओके, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर द अकाउंटेंसी स्टूडेंट्स। अगर आपको ये समझ में आता है तो आगे डेबिट कैसे करना है, क्रेडिट करना है कैसे, वो आप इजीली समझ जाओगे। सो there are two types of account. One is the traditional classification and second is the modern classification. So the accounts are classified in a two way. One is the traditional, second is सर आपकी आवाज नहीं आ रही है। Yes, I am not speaking. Am I audible now? Yes, sir. Okay. So see, traditional classification में there are three types of account. One is personal account, second is nominal account, and third is real account. ये traditional classification है, मतलब ये three types के accounts होते हैं। Personal, personal account मतलब जिसमें सारे पर्सन आएंगे, मेल, फीमेल्स, डेटर्स, क्रेडिटर्स, मतलब सारे पर्सन इसमें आएंगे, नेचुरल पर्सन, आर्टिफिशियल पर्सन। जैसे कि बैंक ऑफ बड़ौदा है, तो बैंक ऑफ बड़ौदा इज ऑल्सो वन टाइप ऑफ पर्सन, इट इज वन टाइप ऑफ आर्टिफिशियल पर्सन। एमएस यूनिवर्सिटी, आईटीएम यूनिवर्सिटी, तो दीज आर ऑल्सो कंसिडर्ड एज पर्सन, बिकॉज इन अकाउंटेंसी दे आर कंसिडर्ड एज आर्टिफिशियल पर्सन। फिर अगर कोई नाम है जैसे के ओनर, बिजनेस का ओनर मिस्टर एक्स, तो मिस्टर एक्स अकाउंट वो पर्सनल अकाउंट हो गया, रमेश अकाउंट, सुरेश अकाउंट। सो इन दिस वे व्हेन वी टॉक अबाउट एनी पर्सन देन दे आर पर्सनल अकाउंट। सेकंड एंड नॉमिनल अकाउंट, नॉमिनल अकाउंट में आएगा सारे इनकम और सारे एक्सपेंस। बिजनेस में जितनी भी इनकम होती है, जितने भी एक्सपेंस होते हैं, जो भी प्रॉफिट होगा, लॉस होगा, वो नॉमिनल अकाउंट्स में जाएगा। तो जैसे कि सैलरी है, सैलरी अकाउंट, वो नॉमिनल अकाउंट में कंसीडर होगा। कमीशन रिसीव्ड नॉमिनल अकाउंट में कंसीडर होगा। रेंट पेड नॉमिनल अकाउंट होगा। स्टेशनरी एक्सपेंस नॉमिनल अकाउंट गिना जाएगा। तो पर्सनल अकाउंट, नॉमिनल अकाउंट, बाद में है रियल अकाउंट। रियल अकाउंट आर द अकाउंट्स ऑफ असेट्स, जितनी भी असेट्स है उनको रियल अकाउंट माना जाएगा। जैसे कि मशीनरी अकाउंट, बिल्डिंग अकाउंट, प्लांट एंड मशीनरी अकाउंट, व्हीकल्स अकाउंट। तो थ्री टाइप्स के अकाउंट है, पर्सनल अकाउंट, नॉमिनल अकाउंट एंड रियल अकाउंट। दिस इज अ ट्रेडिशनल क्लासिफिकेशन। जब अकाउंटेंसी का सब्जेक्ट डेवलप हुआ तब इस तरह के थ्री अकाउंट्स बनाए गए थे। अभी हाल के कुछ सालों में मॉडर्न क्लासिफिकेशन आ गया है अकाउंट का, जिसमें अकाउंट्स को पांच तरह के बताया। देयर आर फाइव टाइप्स ऑफ अकाउंट, जो आप स्क्रीन पे देख सकते हो, असेट्स अकाउंट, लायबिलिटीज अकाउंट, कैपिटल अकाउंट, एक्सपेंस अकाउंट एंड रेवेन्यू अकाउंट। तो ट्रेडिशनल में थ्री क्लासिफिकेशन है, मॉडर्न में इसी को आधार लेके पांच तरह के ट्रांजेक्शन अकाउंट्स बना दिए गए हैं। ये अकाउंट अगर हमें पता है तो उसके ऊपर से हमें रूल्स सीखने हैं। तो अब हम बात करते हैं रूल्स के, मतलब अब हम ये देखने जा रहे हैं कि कैसे डेबिट करेंगे, कैसे क्रेडिट करेंगे। तो सबसे पहले मैं ट्रेडिशनल पे ही जाऊंगा ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आए, बाद में हम मॉडर्न पे जाएंगे। आप कोई भी सिस्टम फॉलो करो, इफेक्ट सेम रहेगी डेबिट और क्रेडिट की। चलो सबसे पहले हम समझ लेते हैं पर्सनल अकाउंट में क्या आएगा।
So see, as I told you, personal account, as the name suggests, these are the account of persons. A person three types ke hote hain. Usme point number ye dekho. These are natural persons like Suresh account, Anil account, Kishore account, Mansi account. Is tarike se agar naam aata hai kisi person ka, to wo natural person account mana jayega. बट पर्सनल अकाउंट ऑल्सो इंक्लूड आर्टिफिशियल पर्सन, मतलब वो लोग जिनको पर्सन माना जाता है एज पर द लॉ, लॉ कंसिडर्स देम पर्सन. जैसे कि कंपनीज, रिलायंस इंडस्ट्री, आईपीसीएल, तो ये जितनी भी कंपनीज है वो सारी पर्सन में आती है. दे आर द पर्सन. बॉडी कॉर्पोरेट और एसोसिएशन ऑफ पर्सन या तो पार्टनरशिप, मान लो कोई पार्टनरशिप फर्म है मेसर्स एबीसी ब्रदर्स या तो राम एंड श्याम ब्रदर्स, तो अगर पार्टनरशिप फर्म है तो उसको भी आर्टिफिशियल पर्सन माना जाएगा. तो यहाँ पे बहुत सारे एग्जांपल्स दिए हैं आर्टिफिशियल पर्सन का, जो हमारे जैसे पर्सन नहीं है बट लॉ कंसीडर्स देम पर्सन. जैसे कि वीडियोकॉन इंडस्ट्रीज अकाउंट, इंफोसिस टेक्नोलॉजीज अकाउंट, चैरिटेबल ट्रस्ट अकाउंट, एबीसी बैंक अकाउंट, MS यूनिवर्सिटी अकाउंट, ITM यूनिवर्सिटी अकाउंट. तो इस तरीके से जितनी भी कंपनीज है, पार्टनरशिप फर्म है या तो बैंक्स है, दे आर द आर्टिफिशियल पर्सन एंड दे ऑल आर कवर्ड बाय द पर्सनल अकाउंट. उसके अलावा थर्ड है रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट. रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट में कुछ ऐसे इनकम और एक्सपेंस आते हैं जो हमने पे नहीं किए हैं. अगर आपने कोई एक्सपेंस पे नहीं किया है तो वो आपकी लायबिलिटी बन जाएगी और वो पर्सनल अकाउंट में आएगा. जैसे कि सैलरी पे करना बाकी है तो उसको हम बोलेंगे आउटस्टैंडिंग सैलरी, तो फिर वो नॉमिनल अकाउंट नहीं है, वो एक्सपेंस का अकाउंट नहीं है, वो एक लायबिलिटी है. एंड ऑल द लायबिलिटीज आर कवर्ड इन पर्सनल अकाउंट. तो एग्जाम्पल दिया है व्हेन सैलरी इज पेएबल टू एम्प्लॉई, सैलरी पेएबल अकाउंट. तो एक रिप्रेजेंटेटिव होगा कि किसी पर्सन को हमें सैलरी पे करना बाकी है, सो वी रिप्रेजेंट दैट दिस सैलरी पेएबल अकाउंट रिप्रेजेंट पर्टिकुलर एम्प्लॉई, पर्टिकुलर पर्सन, दैट्स व्हाई दे आर द रिप्रेजेंटेटिव अकाउंट. सिमिलरली रेंट पे करना बाकी है, मान लो आपने बिल्डिंग हायर किया है और उसका रेंट पे करना बाकी है, सो रेंट आपको उसके ओनर को पे करना बाकी है, तो उस ओनर को रिप्रेजेंट करेगा रेंट पेएबल अकाउंट. उसी तरीके से मान लो आपने इंश्योरेंस पॉलिसी लिया है तो इंश्योरेंस का प्रीमियम आपने पे करना बाकी या तो एडवांस में पे कर दिया है, तो इंश्योरेंस प्रीपेड या तो आउटस्टैंडिंग इंश्योरेंस, कमीशन प्री रिसीव्ड या तो आउटस्टैंडिंग कमीशन. कहने का मतलब है अगर कोई इनकम और एक्सपेंस पे करना बाकी है या मिलना बाकी है तो वो रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट में आएगा. अगर आपने पे कर दिया है तो वो यहाँ नहीं आएगा. अगर इनकम रिसीव हो चुकी तो यहाँ नहीं आएगा. ये तब यहां आएगा जब आपको पे करना बाकी है कोई एक्सपेंस या कोई इनकम मिलना बाकी है, या तो एडवांस में पे कर दिया है या तो एडवांस में रिसीव कर दिया है. सो पर्सनल अकाउंट में थ्री अकाउंट्स आएंगे, नेचुरल पर्सन, आर्टिफिशियल पर्सन एंड रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट. इतना समझ में आ रहा है पर्सनल अकाउंट आपको? यस. ओके, नाउ द नेक्स्ट इज रियल अकाउंट. तो मैंने आपको अभी बताया रियल अकाउंट में असेट्स आएगी, जितनी भी असेट्स है, जितने भी इन्वेस्टमेंट है, दे आर द रियल अकाउंट. जैसे कि मशीनरी रियल अकाउंट है, बिल्डिंग रियल अकाउंट है, व्हीकल्स है रियल अकाउंट है, लैपटॉप कंप्यूटर्स, ऑल दीज आर द असेट्स एंड ऑल असेट्स आर द रियल अकाउंट. तो जब असेट्स आएगा तो आप रियल अकाउंट का रूल अप्लाई करोगे, जब कोई पर्सन आएगा तो पर्सनल अकाउंट का रूल अप्लाई करोगे. तो पहले आपको ये समझना है कि अकाउंट कौन सा है, बाद में आपको रूल अप्लाई करना है. तो रियल अकाउंट, दीज आर अकाउंट्स रिलेटेड टू असेट्स और पजेशंस, दे आर फर्दर क्लासिफाइड एज फॉलो. टेंजिबल रियल अकाउंट मतलब जो असेट्स दिखता है, जैसे कि मशीनरी, स्टॉक, कैश, व्हीकल एटसेट्रा, कैश बैलेंस है, बैंक बैलेंस है, वो एक रियल अकाउंट है. फिर है इनटेंजिबल रियल अकाउंट. इनटेंजिबल मतलब जो असेट्स है पर दिखती नहीं है, जैसे कि गुडविल, ट्रेडमार्क, पैटर्न, कॉपीराइट, ये सारी असेट्स है बिजनेस की जो दिखता नहीं है, बट लॉ कंसीडर्स देम इनटेंजिबल असेट्स.
तो सारी असेट्स रियल अकाउंट में आएंगी। फिर लास्ट में नॉमिनल अकाउंट, तो नॉमिनल अकाउंट के बारे में मैंने आपको बोला, सारे इनकम सारे एक्सपेंस जो आपने पे कर लिए है या तो रिसीव कर लिए है। अगर इनकम है तो रिसीव कर लिया है, अगर एक्सपेंस है और आपने पे कर दिया है बिजनेस ने तो वो नॉमिनल अकाउंट में जाएगा। तो दीज आर द अकाउंट्स रिलेटेड टू एक्सपेंस और लॉसेस एंड इनकम एंड गेन्स। इसमें प्रॉफिट और गेन भी आ जाएगा, लॉस भी आ जाएगा। जैसे कि सैलरी एंड वेजेस अकाउंट, रेंट और रेट्स अकाउंट, ट्रैवलिंग एक्सपेंस अकाउंट, कमीशन अकाउंट। तो इस तरीके से इनकम और एक्सपेंसेस के एग्जाम्पल्स यहां दिए हुए हैं। तो दीज आर द टाइप्स ऑफ अकाउंट एंड दिस इज एज पर द क्लासिफिकेशन, ट्रेडिशनल क्लासिफिकेशन। दिस इज अ ट्रेडिशनल क्लासिफिकेशन। जैसे मैंने आपको बताया दो तरह का क्लासिफिकेशन है, मॉडर्न एंड ट्रेडिशनल। तो मॉडर्न बाद में समझते हैं, पहले ट्रेडिशनल हम समझ रहे हैं। पर्सनल, नॉमिनल एंड रियल, दीज आर द अकाउंट। तो चलो मैं आपको दो तीन क्वेश्चन पूछ लेता हूं, आपको पता चला कि नहीं वो अभी पता मुझे लग जाएगा। पर्सनल, नॉमिनल और रियल है तो असेट के अकाउंट किस में जाएंगे, असेट्स के अकाउंट कहां जाएंगे? नॉमिनल में। असेट्स, अगर कोई असेट है तो वो कौन सा अकाउंट में होगा? अभी मैंने बताया अगर असेट का अकाउंट है तो वो रियल अकाउंट में जाएगा। देखो दो नंबर स्क्रीन पे, देखो दो नंबर लिखा है, दीज आर द अकाउंट्स ऑफ असेट्स, बराबर है। अगर कोई इनकम और एक्सपेंस की बात करे, इनकम और एक्सपेंस हो तो वो कहां जाएगा? नॉमिनल में। नॉमिनल, नॉमिनल इज इनकम एंड एक्सपेंस। और अगर कोई पर्सन है तो पर्सनल अकाउंट में होगा। तो आपको ये याद रखना है, कोई भी अकाउंट पहले तो आपको देखना है कि पर्सनल है, रियल है या नॉमिनल है, बाद में हम रूल्स अप्लाई करेंगे। और जब तक ये नहीं पता चलेगा, अभी जो स्क्रीन पे रूल्स दिख रहे हैं वो आपको आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो पहले समझना है पर्सनल क्या है, रियल क्या है, नॉमिनल क्या है। तो चलो देखते हैं सबसे पहले तो रूल्स। तो बेटा मैंने अभी आपको बताया थ्री टाइप्स के अकाउंट है, पर्सनल अकाउंट, रियल अकाउंट एंड नॉमिनल अकाउंट। अब हम बात कर रहे हैं पर्सनल अकाउंट के रूल्स की। थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि डेबिट करना है, क्रेडिट करना है। तो अब डेबिट करना कैसे है, क्रेडिट कैसे करना है, उसके रूल्स दिए हुए अकाउंट के हिसाब से। तो पर्सनल अकाउंट का रूल है कि पर्सनल अकाउंट में पर्सन आते हैं और अगर कोई पर्सन बेनिफिट का रिसीवर है तो उसको डेबिट करना है, और अगर कोई पर्सन बेनिफिट देने वाला है, गिवर है, तो क्रेडिट करेंगे। हमें बिजनेस के लिए सोचना है कि हमारे बिजनेस में कोई पर्सन है, अगर वो बेनिफिट रिसीव करता है तो उसको डेबिट करेंगे, और गिवर है तो क्रेडिट। तो रूल है डेबिट द रिसीवर, क्रेडिट द गिवर। यहाँ पे पर्सन है इसलिए रिसीवर और गिवर दिया हुआ है। सो यू हैव टू थिंक फॉर अ पर्सन वेदर दैट पर्सन इज रिसीवर और गिवर। रियल अकाउंट में मैंने अभी बताया, रियल अकाउंट में असेट्स आएगी। अगर आपके बिजनेस में असेट आ रहा है तो आपको डेबिट करना है, और अगर बिजनेस से असेट जा रहा है तो क्रेडिट करना है। तो रूल है यहाँ पे डेबिट व्हाट कम्स इन, मतलब कोई असेट बिजनेस में आ रही है, व्हाट का मतलब है यहाँ पे असेट। इफ एनी असेट्स इज कमिंग इन द बिजनेस यू हैव टू डेबिट। जैसे कि मशीन परचेस करोगे तो मशीन बिजनेस में आएगा तो मशीन डेबिट होगा, और मशीन परचेस करने के लिए आप जो कैश दोगे तो कैश एक असेट है, आपका एक कैश बिजनेस से जाएगा। तो यू हैव टू थिंक वेदर द असेट इज कमिंग इन द बिजनेस और वेदर द असेट इज गोइंग आउट ऑफ बिजनेस। सो इफ द असेट इज कमिंग इन द बिजनेस यू हैव टू डेबिट, इट गोज आउट ऑफ बिजनेस देन इट हैव टू क्रेडिट। तो आप देखो पर्सनल और रियल का रूल अलग अलग है। पर्सनल में हम पर्सन का सोचते हैं, रियल में हम असेट्स का सोचते हैं। नॉमिनल अकाउंट जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, नॉमिनल में सारे इनकम और सारे एक्सपेंस आएंगे। अगर कोई इनकम, अगर कोई एक्सपेंस है या तो कोई लॉस हुआ है तो उसे डेबिट करना है, और अगर कोई इनकम हुई है तो उसे क्रेडिट करना है। तो नॉमिनल में इनकम और एक्सपेंस का सोचना है कि एक्सपेंस एंड लॉसेस आर डेबिटेड, इनकम्स एंड गेन्स आर क्रेडिटेड। तो ये सिक्स रूल्स यहाँ पे दिए हुए आपको। पर्सनल अकाउंट के दो रूल है, डेबिट द रिसीवर, क्रेडिट द गिवर। रियल अकाउंट के दो रूल है, डेबिट व्हाट कम्स इन, क्रेडिट व्हाट गोज आउट।
और नॉमिनल का रूल है डेबिट ऑल एक्सपेंस एंड लॉसेस एंड क्रेडिट ऑल इनकम एंड गेन्स. ओके, आफ्टर 5 मिनट यू हैव टू ज्वाइन अगेन. सेकंड लिंक में ग्रुप में शेयर कर रहा हूँ. अभी 1 मिनट में हमारा मीटिंग खत्म हो जाएगा. ऑलरेडी मैंने शेयर कर दिया हुआ है, आप उससे फिर से ज्वाइन हो जाए. यस.